Assalamu alaikum students, how are you all? I hope you all are fine and healthy, and I'm happy that you all are continuously taking these lectures, and I'm happy to see that you are getting complete comprehension with these lectures. So let us start our today's lecture, which is based on lesson number 6. And what we read or discussed in the last lecture, now it's clear that the story of the chapter, lesson number 6, the reward, is moving towards its end. Because now Gorgias, the protagonist of the chapter, is, you can say, has been successful in taking or in getting his ambition, which is a strange ambition of court acrobat. And now there is a scene, or you can say a situation, where a ceremony has been created to crown or to give a reward, or you can say to appreciate Gorgias' lifetime's work or his hard work. And now we have to start our translation, which is the last part of the chapter. So let's start. Lights glittered, roshniya chamakne lagi. A band, ek groh, in pale green, halke sabz and gold or sunahri rang mein played musiki, aap keh sakte hain bajai, softly, dheemi awaaz mein. And it was indeed, aur ye waqai mein tha, a splendid scene, a ek shandar manzar. I will not describe it to you. Describe matlab bayan karna. Usne kaha ke, Jorkins kyunki story suna raha hai, aur usne kaha ke main ye bayan tumko bayan nahi karunga, because everything there, kyunki wahan par har cheez, the uniforms, vardiyan, and the ladies, aur khawateen ki, khawateen ke jo brilliant dresses, shandar libas the, was utterly mukammal taur par put in the shade, madham pad gaye, mand pad gaye. By the moment, ek lamhe ke liye, when the doors opened, jab darwaze khule, with a flood of golden light, selab ke saath, selab kis cheez ka? Golden light, sunahri roshni ka. And the old man aur budha aadmi, in his brilliant uniform, apne alishan libas mein, uniform vardi mein, appeared, manzar par aya, namudar hua, ya zahir hua, between them, unke darmiyan. For the crowning of his life's work, for the crowning, मतलब कि उसको सिला पाने के लिए अपने जो उसकी life की मेहनत है, पूरी ज़िंदगी की जो मेहनत है उसके लिए. अब जो scene है, उसमें एक ceremony, जैसे कि अभी as I have told you in the start of the lecture, कि एक ceremony create की गई है, arrange की गई है, जहाँ पर अब उसको reward के तौर पर उसको जो कि ambition उसने अपना हासिल कर लिया है. और उसको एंड ही हिमसेल्फ हैज बीन अपॉइंटेड फॉर द पोस्ट कोर्ट एक्रोबेट. तो उस पोस्ट के लिए क्योंकि उसको अपॉइंट किया गया है, तो उसके लिए उन्होंने एक सेरेमनी रखी है, जिसमें बाकायदा तौर पर उसको एक प्रॉपर यूनिफॉर्म के अंदर वहां पर वो आया है और उसको ये पोस्ट जो है वो दी जाएगी. हिज वाइट हेयर, उसके सफेद बाल, एंड द रेड यूनिफॉर्म और सुर्ख वर्दी ऑफ द कोर्ट एक्रोबेट, दरबार के बाजीगर की, शोड ईच अदर, एक दूसरे के लिए दिखाई दी, ऑफ टू परफेक्शन, मुकम्मल तौर पर, नहायत मुकम्मल दिखाई दिए वो एक दूसरे के लिए. क्या मुकम्मल दिखाई दिए? उसके सफेद बाल और उसका जो सुर्ख यूनिफॉर्म है, वर्दी है वो. एंड हिज थिन फिगर, और उसका दुबला या लागर जिस्म, वॉर्न विद एज, उम्र रसीदा, यानी उसका दुबला पतला उमर रसीदा जिस्म, वॉज मेड ऑल द मोर मेलनकली. मेलनकली गमगीन, अफसुरदा, यानी पहले से ज्यादा अफसुरदा दिखाई दिया बाय द टाइट फिटिंग यूनिफॉर्म, उस चुस्त वर्दी ने. एज दो टायर्ड, जैसे कि थक गया हो, बाय हिज लॉन्ग पेशेंस, अपने तवील सबर की वजह से, एंड वर्क और मेहनत की वजह से, ऑफ अ लाइफ टाइम, जिंदगी भर की, यानी जैसे जिंदगी तवील सबर की वजह, तवील सबर और मेहनत की वजह से, यानी जिंदगी भर की मेहनत की वजह से थक गया हो. ही वॉक्ड स्लोली, वो आहिस्ता से चला, इन हिज पॉइंटेड शूज, पॉइंटेड मीन नोकदार, यानी नोकदार जूतों में वो चला, एंड लीन्ड, और झुक गया, ऑन अ गिल्डेड स्टिक, और यानी कि वो जो गिल्डेड स्टिक, चमकती हुई छड़ी थी, उसके जरिए वो आहिस्ता से चला अपने नोकदार जूतों में, और झुक कर रुक गया या खड़ा हो गया. ही केम टू द हर्डर्स, वो आया टू द हर्डर्स, रुकावटों के पास,
दैट ही रिमेम्बर्ड, जो उसको याद थी, ओवर विच जिन पर वंस एक बार या कभी ही हैड वॉन, उसने जीता था, सो ईजी, बहुत आसानी से आ विक्ट्री फता, यानी जिन पर कभी उसने बड़ी आसानी से फता हासिल की थी. एज ही केम, जैसे ही वो आया टू द फर्स्ट, पहली रुकावट के पास, ही लुक्ड अप, उसने ऊपर देखा, फॉर अ मोमेंट, एक लम्हे के लिए, विद अ स्लाइटली सैड एक्सप्रेशन, थोड़े से, स्लाइटली मीन थोड़े से या हल्के से अफसुर्दगी के साथ, सैड एक्सप्रेशन, अफसुर्दा, यानी उसने अफसुर्दगी के तासुर दिया. टूवर्ड्स द रॉयल प्लेटफॉर्म, रॉयल प्लेटफॉर्म, प्लेटफॉर्म चबूतरा, यानी जो बुलंद चबूतरा था शाही, उसकी तरफ देखकर उसने ऊपर जो है वो अफसुर्दगी का जो है वो अफसुर्दगी से देखा. एज दो, जैसा कि ही आस्ड सम क्वेश्चन, उसने पूछा हो कोई सवाल, विद हिज आइज, अपनी आंखों से, जैसे कि उसने अपनी आंखों से कोई सवाल किया हो, पूछा हो, वट एवर द क्वेश्चन वॉज, जो कोई भी सवाल था, इट वॉज वंस अंडरस्टूड, इसे समझ लिया गया. रॉयल स्माइल्स, शाही मुस्कुराहटें, वर डायरेक्टेड, उनका रुख हो गया टूवर्ड्स हिम, उसकी तरफ, यानी शाही मुस्कुराहटों का रुख उसकी तरफ हो गया. एंड जेंटल अप्लॉज, और धीमी तालियों की आवाज, ब्रोक आउट, आने लगी, फ्रॉम एवरी हैंड, हर हाथ से, यानी हर हाथ से धीमी तालियों की आवाज आने लगी. विच ही अंडरस्टूड, जिसको उसने समझ लिया एट वंस, फॉरन, जिसको उसने फॉरन समझ लिया. एंड द ओल्ड बेंट फॉर्म, और वह बूढ़ा आदमी झुका हुआ, मूव्ड ऑन अवे, दूर हट गया, फ्रॉम द हर्डल, रुकावटों के पास से. वंस ही रेज्ड, एक बार ही रेज्ड, उसने उठाया या बुलंद किया अ हैंड, एक हाथ, टू टच द लोएस्ट, छूने के लिए, टच करने के लिए, लोएस्ट, जो सबसे नीचे था, ऑफ द स्विंग्स, झूलों में से, यानी झूलों में सबसे निचले वाले झूले को उसने छूने के लिए एक बार हाथ बुलंद किया. दैट वर हंग फ्रॉम द रूफ, जो लटके हुए थे छत के साथ, यानी वो झूले जो छत के साथ लटके हुए थे, उनमें से सबसे निचले के को छूने के लिए उसने एक बार हाथ बुलंद किया. बट अगेन, लेकिन दोबारा, द अप्लॉज, तालियां जो हैं वो ब्रोक आउट, बजने लगी, यानी तालियों की आवाज आने लगी. अश्योरिंग हिम, उसको यकीन दिलाने के लिए, दैट नो एक्चुअल एक्टिविटी, कि कोई हकीकी, एक्चुअल हकीकी एक्टिविटी, सरगर्मी, वॉज एक्सपेक्टेड, उम्मीद ऑफ हिम उससे, यानी उससे किसी हकीकी सरगर्मी की तवक्को नहीं है. एंड सो, और इस तरह, हैविंग मेड हिज बोस, बोस मीन झुककर सलाम करना, शुक्रिया अदा करना, यानी झुककर सलाम करते हुए या शुक्रिया अदा करते हुए, ही वॉज लेड टू अ सीट, उसको एक जगह पर, नशिस्त पर लाया गया. हिज लाइफ्स एम्बिशन, उसकी जिंदगी भर की जो जिंदगी की ख्वाहिश है, अचीव्ड, उसको उसने हासिल कर लिया. इट मस्ट हैव टेकन हिम, उसको यकीनन लगे, मोर देन 60 ईयर्स, 60 साल से ज्यादा अरसा लगा उसको यकीनन, टू डू इट, इसके लिए. सिंस फर्स्ट ही केम, जब वो पहली बार आया, दैट सीन एम्बिशन ऑफ हिज, यानी पहली बार जब उसको ये अजीब ख्वाहिश आई उसके जहन में, उसको, यानी कि इसको हल करने के लिए, इसको पाने के लिए उसको तकरीबन 60 साल का अरसा लगा. बट ही डिड इट, लेकिन उसने ये कर दिखाया. नॉट मैनी, बहुत से नहीं, या आप कह सकते हैं कि बहुत कम, स्टिक टू अ थिंग, डटे रहते हैं एक चीज पर या एक बात पर, फॉर सो लॉन्ग, इतनी देर के लिए या इतने तवील वक्त के लिए. एंड जॉर्कन्स अटर्ड, अब नाउ स्टोरी द इज गोइंग टू बी एंड, सो एंड जॉर्कन्स अटर्ड, और जॉर्कन ने जो है वो भरी अ क्वाइट साई, एक खामोश आह भरी उसने. सो क्लियरली, इतनी वाजे, मॉर्निंग ओवर सम, मॉर्निंग में मातम करना, पछताना, जैसे पछता रहा हो, ओवर सम लॉस्ट एम्बिशन, किसी नाकाम लॉस्ट एम्बिशन, नाकाम ख्वाहिश पर, दैट ही हिमसेल्फ हैड गिवन अप, जिसको इसने खुद हिमसेल्फ खुद बजाते खुद हैड गिवन अप, तर्क कर दिया हो, ये छोड़ दिया हो. दैट नॉट इवन टर्बर्ट, जिसको यहां तक के, यहां तक के टर्बर्ट आस्ट हिम, यानी टर्बर्ट ने भी उससे नहीं पूछा वट इट वॉज, कि वो क्या थी. सो नाउ देयर इज द एंड ऑफ द चैप्टर नंबर 6, द रिवॉर्ड. एंड नाउ इट्स क्लियर टू अस दैट इफ वी स्टेप stick to an idea or ambition, we can achieve them. So if you have a goal in your life and you want to achieve
that goal, so it's not compulsory that you have an opportunity in life. What is important? You have to stick to that idea or ambition with determination. So determination in life is more important than opportunity. So it's a lesson which we get from this chapter. As Gorgias has succeeded, because after more than 60 years, he was succeeding in getting his ambition, because he himself created that post in his country first, and then he himself was appointed for that post. So we see clearly, you can say crystal clear to us, that determination is most important in our life for to achieve our goal or ambition. So now, pairs of words. I think ये आपको clear हो गया है chapter के life में, इस chapter में दो चीजें, दो points पे base करती है, और दो points opportunity और determination है. As I have told you in the start and in the end of the chapter, कि अगर आप अपनी ख्वाहिश को हासिल करना चाहते हैं, कोई भी ambition है, तो ये compulsory नहीं है कि आपको life में मौका मिले, chance मिले, opportunity मिले. आपके लिए क्या important है? Determination. आप बस उस साबित कदमी से अपने एक मकसद में उस पर डटे रहें, मकसद पर, और उसको इंशाल्लाह अगर आप लगे रहेंगे और पूरी ईमानदारी के साथ काम करेंगे और उसको वक्त देंगे प्रॉपर, यू कैन गेट इट. आप उसको हासिल जो है वो हासिल कर सकते हैं. सो नाउ पेयर्स ऑफ वर्ड्स, फर्स्ट 81 है, वी हैव डन 76 to 80 इन द लास्ट लेक्चर, एंड टूडे वी विल स्टार्ट फ्रॉम 81. फर्स्ट वन इज डेयर. डेयर जुरत. How dared you threaten me? How dared you? तुमने कैसे जरूरत की threaten me, मुझे डराने की या मुझे धमकाने की. Dear, प्यारा या प्यारी. Asma is very dear to me. Asma मुझे बहुत प्यारी है. Next है deer, हिरन को कहते हैं. The hungry lion, भूखा शेर, jumped, छलांग लगाई at the poor deer, बेचारी हिरन पर या बेचारे हिरन पर. 82, discover. डिस्कवर, दरियाफ्त करना. द पुलिस डिस्कवर्ड, पुलिस ने दरियाफ्त किया अ डेड बॉडी, एक लाश को, इन द पूल, तालाब में. इन्वेंट, ईजाद करना. मार्कोनी इन्वेंटेड द रेडियो. मार्कोनी ने ईजाद किया रेडियो. 83, डिफर. डिफर मीन मुख्तलिफ होना, मुनफरिद होना. द टू ब्रदर्स डिफर, दोनों भाई मुख्तलिफ हैं इन देयर हैबिट्स, अपनी आदात में. नेक्स्ट है डेफर. डेफर मीन्स मुलतवी करना. द चेयरमैन हैज डेफर्ड. चेयरमैन ने मुलतवी कर दी है द मीटिंग, मीटिंग को या इजलास आप कह सकते हैं उसको, ड्यू टू हिज इलनेस, अपनी बीमार होने की वजह से या अपनी बीमारी की वजह से. नेक्स्ट है 84, डाई. डाई मीन्स मरना. मैनी पीपल डाइड, बहुत से लोग मर जाते हैं. डाइड, मर गए इन द बॉम्ब एक्सप्लोजन. बहुत से लोग मर गए यानी बम के फटने से ऑन द रोड, सड़क पर. नेक्स्ट है डाई. डाई मीन रंगना. अहमद इज डाइंग हिज हेयर. अहमद रंग रहा है अपने बाल. 85 इज डिसीज्ड. डिसीज्ड मीन बीमारी या बीमार, आप बीमार को कह सकते हैं. वी शुड ट्रीट, हमें इलाज करना चाहिए द डिसीज्ड पर्संस, बीमार अशखास का, विद लव एंड केयर, यानी प्यार और मोहब्बत से. नेक्स्ट है डिसीज्ड. द प्रोनंसिएशन इज सेम बट द मीनिंग इज डिफरेंट. डिसीज्ड मीन्स मरहूम. पहले का है द मीनिंग ऑफ द फर्स्ट वर्ड डिसीज्ड इज बीमार, और नेक्स्ट इज मरहूम. मरहूम, द डिसीज्ड वॉज अ नोबल सोल, मीन्स कि जो मरहूम था वो एक नेक रूह थी. ठीक है, सो नाउ वी आर गोइंग टू वाइंड अप आवर टुडेज लेक्चर, एंड नाउ द चैप्टर नंबर 6 द रिवॉल्ट इज हैज बीन एंड, एंड वी हैव गॉट द लेसन. Determination is more compulsory essential in our life than opportunity. We need determination in our life to get our goals or our missions, not opportunity. So we should trust on determination. So
till the next lecture. We will inshallah do question answer and something, any activity in the next lecture inshallah. So till then, Allah Hafiz.